बन रहा है चिकू सीधा। हाँ चिकू झूला झूल रही है। बट्टू तो जल रही है। बट्टू जल रहा है। बट्टू को जलन हो गई। आजा बट्टू झूला झूलेंगे। चिकू झूला झूल रही है। ले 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 चिकू चिकू चिकू। बट्टू को देख के और चिढ़ा के और ऐसी हो गई। चिकू चिकू अरे आप तो झूला लेके गिर जाएगा मन इतना फट गया। चिकू देखो और फोन दे रही है वीडियो के लिए और वो जल रहा है इसको दिखा रही है। चिकू चिकू ऐसे जलाते हैं लोग देखो ऐसे जलाते हैं। चिकू अब प्रॉपर्टी सारी चिकू के नाम कर देगा ना तो बट्टू को चिंता आ रही है प्रॉपर्टी हाथ से गई। चिकू और फोन दे रही कैमरा देख देख क्या चिकू क्या हो रहा है चिकू कैमरा देख के दूर से ये पकड़ो पकड़ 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 ये बट्टू ये लड़ाई नहीं कर लेना खेलते खेलते। प्रॉपर्टी तो चीकू का नाम ही होगी बट्टू अब। आइए आइए छोटा बेबी। छुप गई छुप गई छुप गई। सुसु ब्रेक लिया था बट्टू ने। ये ये खेलते खेलते बैठ के स्कूल बना रहा है। पेपर ले लो पेपर। बट्टू ना बिजनेस चालू करेगा पेपर बांटेगा सुबह सुबह जाके। सुबह उठ के बोलता दरवाजा खोल दो। पेपर ले लो पेपर ले लो। बट्टू ऐसे बता ना पेपर बेचेगा कि रद्दी बेचेगा। नहीं ऐसे खेलते हैं तो हाँ करता है फिर हट जाती है। बाबा हो गया खेला वो बैठ गया पेपर लेके अब ये खेल रहे हैं। मोहम्मद जी तो अंदर ही चले गए। नहीं करेगी। बट्टू तू ये बता तू रद्दी बेचेगा या ना पेपर? क्या क्या पसंद करेगी क्या प्रेफर करते हैं आप? सनसेट कितना अच्छा दिख रहा है। वो बैठ गया मम्मी लेके। छोटा पपी लगता है तू छोटा पपी कैमरे में बिल्कुल ही छोटा सा बच्चा लग रहा है बट्टू तो। पीछे चल रहा है खेल। टाइम्स प्लीज खुद ही चल गई। या